हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। आशा करते हैं आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो आज लेके आ चुके हैं हम 4 ट्रैक्टर, जो कि है यहाँ पे सोनालिका, जॉन डियर, पोफेटर और स्वराज। जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ कौन सा गाड़ी का फैन हो आप। तो चलो स्टार्ट करते हैं।